हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे रूरल लाइफ चैनल पर। आज की नई वीडियो में हम दिखाने वाले हैं कि हम हर्बल टी कैसे बनाएं, वो भी खांसी, जुकाम, सर्दी के लिए। यह बहुत ही उपयोगकारी है। कोरोना के समय में हमें घर पर हर्बल औषधि मिल रही है, तो हम इसे देखते हैं। उसके लिए कुछ साहित्य लगते हैं, इनकी जानकारी हम ले लेते हैं। हर्बल टी को बनाने के लिए हमें लगती है पत्ती, हल्दी, गुड़, काली मिर्च, इन दोनों को लेंडी और गाठी बोलते हैं, लौंग, अदरक और दालचीनी। इन सब का हमें मिश्रण बनाना है और हर्बल टी बनानी है। और हमें सारी चीज़ों का मिक्सचर बनाना है, वो लेंडी गाठी, लौंग, दालचीनी, मिरे और अदरक का। तो फिर हम इसका मिक्सचर बनाते हैं। आपको इस तरह का मिक्सचर करना है उन सब चीज़ों का। आपको जितने लोगों के लिए बनाना है आप उतना पानी डालिए अपने हिसाब से। फिर उसमें पत्ती, हल्दी पाउडर 1 चम्मच और ये हमने बनाया हुआ मिक्सचर, गुड़, हमें अदरक को ऐसे खींच कर ही डालना है। आप देख सकते हैं दोस्तों, इस तरह से। और हमें इसको 5 मिनट तक गैस पर चलने देना है, उबालते रखना है। देख सकते हैं दोस्तों, कुछ सेकंड के बाद ये ऐसा हो रहा है। हमें इसको 5 मिनट तक लगातार उबालते रहना है, फिराते हुए चम्मच से, क्योंकि हमें गुड़ को अच्छे से इसमें मिक्स करना है। तो देखिए मित्रों, हमारी हर्बल टी तैयार हो चुकी है। अब आप इसे पी सकते हैं और आराम से रह सकते हैं। ऐसी नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे रूरल लाइफ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं। लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।